हाँ जी, बताइए पहले के मुकाबले और आज में आपको कितना फर्क लग रहा है? घना फर्क से तो पूरा फर्क। हाँ। क्या दिक्कत होती थी आपको? शुरू तो न्यू घास घुस लिया करते मैं बेच गई थी। फिर खांसी आने लग गई। फिर न्यू देसी दवाई ले, कोई कुछ बता, कोई अदरक, कोई कुछ भी बता, वह लेती रही। फिर दूनी दूनी होती रही। फिर माँ आई अपने एक महीना लिया तो तरह ना है आ रही 15 दिन का मैं कति बिल्कुल ठीक। बिल्कुल ठीक हो? हाँ कति ठीक। तो ये जो समस्या आपको थी हाँ ये समस्या थी नहीं कति तो हाल चोट तो कति बिल्कुल ठीक बस। तो ये समस्या कितने टाइम से थी आपको? हाँ 1 साल चली। तो बहुत ज्यादा बैठा दी इसने कति में। बहुत ज्यादा दासी चलती थी, सूखी कति सुक्की दासी, कोई खंगार पंगार कुछ भी नहीं, कति सुक्की दासी। फिर बोला सिटी स्कैन करवाओ, फिर छाती सिटी स्कैन करवाए, वह बोला कोई बीमारी नहीं या सुक्की दासी आ बोलो जाए ठीक। उड़द लाई 2-3 बार, फिर उड़द भी फर्क ना, दवाई लिखना फर्क हो फिर हो गई। फिर उड़ बार माए 3 महीना उड़ दवाई चल ली। फिर एक बार मैं डॉक्टर भैया को बोली भैया नहीं ठीक होती ना तो आप नाट जाओ और किधर ले आऊँगी। फिर उन्हें छोसा आया, बोले आंटी और कितना लिया दवाई तो ये देंगा मुँह भैया छो आने की बात को नहीं मैं तंग पा रही हूँ। फिर मेरा गैल मेरा बेटा था, बोले कोई बात नहीं बुढ़िया का तो शायद दिमाग मन बताओ, बोलो कोई टिब्बी टाब्बी होगी चेक कराओ। फिर बहनी गई उड़ा करवाई चेक, वो बोले माता जी नहीं तो टिब्बी नहीं और कुछ और या सूखी दासी है ना या नहीं आपका ठंड तो हुआ है नहीं कर दम जाओ नहीं ठंड करो तब। फिर उड़द ले आई 3-4 महीना दवाई लेते ठीक रही। फिर का बोले बेटे तो बोलो एलर्जी है। उनका ठीक 3-4 हफ्ता उड़द ले आई बात फिर हो गई। फिर किसी बहन ने बताई बोली निवाड़ डाला है, बोली मेरा भाई ले कितना थे मेरा छोरा ले आया है तू उसका जा न्यू मकबान में मीठा मीठा में खाना तो मन खा लिया, बोले तू जाके तो देख। ये मेरा बिल्कुल कति आराम से अभी पूरा आराम है। हाँ, कोई ऐसे खुद सूखी खांसी नहीं उठ रही है? कोई सूखी खांसी नहीं आया, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे जब आपने दवाई लेनी शुरू की हमारे वाली उसके कितने दिन बाद आपको आराम शुरू हो गया था? उसका 20-25 दिन पाछा आराम। मैं उस बहन बोलिया मान मैं तो 15 दिन के लिए आई, 15 दिन की फिर लिया आराम तो कुछ नहीं तू छोड़ देना वो 3 महीना दे 3 महीना कुछ नहीं तू लगती लेते आराम हुआ। फिर महीने पाछ मेरे सही आराम हो गया। और अभी आपको दवाई लेते हुए कितना टाइम हो गया? दवाई लेते मैंने 1.5 महीना हो गया। हाँ ये चौथी लेना आई। पहले के मुकाबले और आज में वैसे कितना फर्क है? घना फर्क लग पूरा फर्क। हाँ। तो जिस प्रकार आपको जो समस्या है सूखी खांसी दासी जो आती है वैसे मान लो कोई मरीज है उसको क्या कहना चाहोगे आप? उसका यह है कहूँगी मैं तो आया दवाई बढ़िया दे जरूरत लिया क्योंकि ठंड और जब बढ़िया दवाई से मेरे तो देख भैया लाग गई, मेरे तो कति नुका ना लगने ना लग जरा की चुटी लग जा मेरे तो खूब बढ़िया लग गई। मैं इतनी थोड़ा डाल दी 12 महीना कम तक में थोड़ा दिया 50-60 हज़ार रुपये लगा दिया। अच्छा हाँ। और जब हमने आपको दवाई दी तो क्या परहेज बताए थे? जेवाचार और चावल और कुछ ना बताया, ये खाई ना। ये वैसे भी खाते नहीं आप? ऐसा कोई परहेज थोड़ी बताया कि सारा सब कुछ चेंज हो जाए? नहीं बताया। और ना तो फ्रिज का भी खाना बंद और सब कुछ खाना, शीत लस्सी भी खाना। बोले 4 रोटी खा कति मार दी खाट में बैठा दी 3 महीना टाइम बोले कुछ ना खाना आंटी 4 रोटी खा। और अभी आप सब कुछ खा रहे हैं? हाँ सब कुछ बस चावल और अचारिए तो कोई ऊँ भी ना खा। ये 2 चीज़ बंद बताई थी बस और कुछ नहीं बताई। अरे मैं कति रड़ी कति ठीक से बिल्कुल ठीक हो। हाँ ठीक है और बोलो। आपका धन्यवाद भैया, इसी से दवाई दी जाया करो सही ठीक हो जाए। नहीं बिल्कुल ठीक हो जाओगे।